as two former ISL winners go head-to-head. It's Mumbai City FC against Hyderabad FC. Both these sides at opposite ends of the table. Well, Knowles is in front. Oh, Luchemp has come out and clattered straight into Joe Knowles. Back pocket. Back pocket. A red card. Pervert Luchemp has been sent off. There's Buckingham marching down to the fourth official. But Joe Knowles was in on goal. Luchemp has had a rush of blood to the head and come charging out. And Mumbai have had a player sent off inside 7 minutes. Where's the ball going? The ball's going away from goal. Now, can he get there and it be an obvious goal-scoring opportunity? The answer is no, because he's moving well away from goal. There are two defenders there to put a challenge in. It should have been a yellow card. Hi, Des, I'm not going to beat around the bush. I know there's a monitor down there. Red card, your thoughts on that? I thought there was a covering defender. But again, that's me in live play from where I see it. I thought there was a lot of decisions for both teams tonight that were very questionable. Clearly see that the ball is going away from the goal, and there are two blue shirts there as well. Look, for me, someone needs to explain the rules to me, and it was the one thing I said to them. There's two covering defenders. The goalkeeper has come out and made an effort for the ball, which is important, but also the player has gone away from goal. So all the things we get spoken about at the start of the season by Trevor Kettle about what the referees and how they will manage that situation went totally the other way in that situation. But again, it's not, I can stand here and moan about that, but what I must do is commend my players who have just worked for 97, 99 minutes in the end, extremely hard, because a setback that early, it's very difficult, but they worked extremely hard to make sure we got a result away out of that game. Swagat hai aapka Let's Football Live Hindi pe. And agar kal ki game se shuruaat kare, to Eric Bartholu 100% रेड कार्ड की मांग करते हुए हमने विजुअल्स देखे, हमने डेज के इंटरव्यू भी सुने. मेरे साथ है जीशान खान. विदाउट वेस्टिंग टाइम, आपके थॉट्स जीशान? कम ऑन रॉबिन, ये क्लियर एक रेड कार्ड था. बिल्कुल आई एग्री विद एरिक. लास्ट मैन की बात आप छोड़े दे, ये जो टैकल अटेम्प्ट किया यहाँ पे गोलकीपर ने, एरिकलेस टैकल था. लास्ट मैन और नॉट, दिस वॉज सपोज टू बी अ रेड कार्ड. रूल्स यही कहते हैं, एक डेंजरस अटेम्प्ट ऑन द बॉल, आप बॉल पे टैकल करो ना करो, फॉलो थ्रू में अगर आपने प्लेयर को टच किया एक डेंजरस प्ले में, वो ऑलवेज रेड कार्ड होता है. रॉबिन, मेरे ओपिनियन में यहाँ पे एरिक काफी सही बात कर रहे हैं. तो उसी के साथ ही साथ जो टैकल्स आए थे, मे भी आप बोल सकते हैं कि ये लास्ट मैन के लिए भी कार्ड दिया गया एक तरीके से. द ओनली दो जन जिसको मालूम है किसके लिए कार्ड दिया है, वो है रेफरी एंड दूसरे फरवा की इंटेंट क्या था. रेकलेस जरूर था, इसकी इस बात से तो मैं भी सहमत हूं, बट अगर रेकलेस लास्ट मैन के लिए था, देन क्वेश्चंस तो जरूर उठेंगे जीशान. बिल्कुल, आप देखें यहां पे उनका जो मूवमेंट है, वो जान रहे हैं कि वो क्या करने वाले हैं. नोवस यहां पे बॉल को अपने कंट्रोल में लाना चाह रहे हैं, वो डेफिनेटली बॉल को अपने साइड डिफ्लेक्ट करना चाह रहे हैं कि वो कीपर को बीट करे. अगर यहां पे कीपर नहीं आके उनको टैकल करते, तो वो बॉल पे आ जाते एंड वो बाद में क्लियर ऑन गोल बॉल को डाल सकते थे. बट यहाँ पे देखिए हमारे सामने जो विजुअल्स हैं, क्या बॉल कंट्रोल में है? नहीं, बिल्कुल कंट्रोल में तो नहीं है, बट एक विंगर यही करता है, एक स्ट्राइकर, एक फॉरवर्ड यही करेगा. वो चाहेगा कि वो उस मोमेंट को अपने बेस्ट तरीके से उसका यूटिलाइजेशन कर पाए. एक मिनिमल छोटा सा टच, यहाँ पे बहुत ही टेक्निकल टच था यहाँ पे विंगर का. ही गॉट अवे फ्रॉम द गोलकीपर एंड उन्होंने उनको लोअर किया कि वो एक टैकल करे. ये काफी टेक्निकल प्ले है एंड मेरे ओपिनियन में दैट वाज द राइट डिसीजन. रॉबिन, सो ये था जीशान का ओपिनियन. हमने डेस्क का ओपिनियन और आंसर भी सुन लिया. आप भी जुड़ सकते हैं हमारे साथ लेट्स फुटबॉल लाइव हिंदी में यूट्यूब पे. अपने कॉमेंट्स छोड़िए, इस गेम के बारे में बताइए, इस गेम के रेड कार्ड डिसीजन के बारे में बताइए, या फिर जो हमारे सामने आज मैच आने वाला है उसमें क्या थॉट्स है. जिस टीम के सपोर्टर हैं आप, प्रेडिक्शंस दीजिए, गोल स्कोरर्स के नाम दीजिए. वी आर ऑल हियर टू लिसन. बिल्कुल सही बात है, आप लोग जुड़ सकते हैं हमारे साथ लेट्स फुटबॉल हिंदी शो पे. तो दर्शक प्लीज कमेंट्स करके जरूर से बताएं आपके ओपिनियन क्या है. यहाँ पे एरिक यहाँ पे साफ साफ कहते हैं कि ये जो रेड कार्ड है, ये लास्ट मैन के लिए दिया नहीं गया है, ये इनके एक डेंजरस प्ले के लिए दिया गया है. बट क्या रॉबिन आपको लगता है ये एक रेड कार्ड, एक डिफाइनिंग मोमेंट था गेम का, जहां पे मुंबई ने इस वाले मैच को थ्रो अवे कर दिया? नहीं, आई थिंक डिफाइनिंग मोमेंट के बाद यहाँ पे 10 मैन से जो मुंबई सिटी खेली है, काफ़ी देर तक खेली है, और हैदराबाद फिर भी
कन्वर्ट नहीं कर पाए. बहुत सारे मोमेंट्स थे जहां पे फायदा उठा सकती थी हैदराबाद, बट थोड़ी बिल्डअप में स्लो लिखी, काम करना अभी बाकी है. बट गुड थिंग इज बोर्ड्स ऑन द पॉइंट. बट क्या यहाँ पे कोच डेस बकिंगम खुश होंगे या यहाँ पे हैदराबाद के कोच खुश होंगे? कौन सी पार्टी होगी जो कि ज्यादा खुश होगी इस पर्टिकुलर ड्रॉ से? डेस बकिंगम मिडवीक गेम वहां पे भी खेले, वहां पे भी हार्ड फॉट विक्ट्री, और अब यहाँ पे 10 मैन के साथ पॉइंट्स लेके जाना होम गेम में. पॉइंट्स ऑन द बोर्ड इज ऑलवेज ऑलवेज प्रेफरेबल. इंजरी थी, टैकल्स भी थे, रेड कार्ड भी थे, ड्रामा भी था, बट कोइंसिडेंटली दोनों गोल डिफ्लेक्शन से इस गेम में. डेफिनेटली, बट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे हैदराबाद के लिए. बट जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं जो फिक्चर्स रहे हैं वीक नंबर 5 के, बेंगलुरु और गोवा का एक 0-0 ड्रॉ, मुंबई सिटी और हैदराबाद का एक 1-1 का गेम, केरला ने उड़ीसा को 2-1 हराया और नॉर्थ ईस्ट ने विन ली जमशेदपुर के अगेंस्ट. बट आज का जो ये गेम है चेन्नईयन वर्सेस पंजाब, रॉबिन आपको क्या कहना है इस वीक 5 के फिक्चर्स को देखकर? A week of comebacks, दो games, दोनों में comebacks. और अगर comebacks की बात करें, North East का बेहतरीन comeback. यहाँ पे इन्होंने penalty से जमशेदपुर ने शुरुआत की थी. Stankovic last moment में ball move करते हुए बेहतरीन footwork जिसकी वजह से penalty दी गई. Chimachukwu step up करे थे, save आया अमीर शाह से, but second time सबसे पहले react Chimachukwu करते हुए. इनकी experience के बारे में, इनकी wealth of experience के बारे में आयसिल का आपका क्या कहना है जीशान? बिल्कुल, चुकू डिफरेंस मेकर होते हैं और हम बात कर भी रहे थे प्री शो पे रॉबिन की, ये प्लेयर एक ऐसा एक्सपीरियंस लेके आते हैं पिच पे, कई सारे आईएसएल क्लब्स में इन्होंने खेल रखा है और हम सब जानते हैं कि क्या डेंजर वो प्रोवाइड करेंगे. बट ये आप गोल देखिए, यहाँ पे डिफेंडर हमारे बहुत ही प्रॉपर फुटबॉल खेल रहे करेंटली, बट ये जो सेकेंड वाला ये चांस था, ये क्या आपके ओपिनियन में एक पेनल्टी थी रॉबिन? डिपेंड करता है आप कौन से फाउल की बात कर रहे हैं. अगर बॉक्स के अंदर फाउल था तो शायद नहीं, कंट्रास्टिंग डिसीजन आप बोल सकते हैं, क्योंकि जो टैकल या ट्रिप आया लालदीन पुया का आउटसाइड द बॉक्स था, पर टैकल जहां से भी आया इब्सन को मौका मिला कम बैक कंप्लीट करने का और उन्हें बेहतरीन तरीके से कंप्लीट किया. जीशान, मैं आपसे पूछना यह चाहूंगा, सबसे एक्साइटिंग टीम रही है नॉर्थ ईस्ट आपके लिए अभी तक इस ISL में? बिल्कुल सही कहा रॉबिन, ये जो एक टीम है ये न्यूट्रल व्यूअर्स को बहुत ज्यादा एंटाइस कर रही है. कोई भी एक न्यूट्रल व्यूअर होगा यहाँ पे, वो एक पर्टिकुलर मैच में नॉर्थ ईस्ट को ही सपोर्ट कर रहा है. मैं समझ नहीं पा रहा हूँ क्या इन्होंने किया है इस साल, अचानक से लोगों के व्यू पॉइंट चेंज कर दिए हैं. हर एक फैन नॉर्थ ईस्ट को सपोर्ट कर रहा है, क्या वो पार्थिव की वजह से है, क्या वो इनके एक फाइटिंग स्पिरिट की वजह से है, और ये गेम भी जीत रहे हैं रॉबिन. हुआन या डॉन हुआन का इफेक्ट है नॉर्थ ईस्ट के साथ. पर उसी के साथ ही साथ इस वीक एक और गेम हुई थी हमारे सामने, जहाँ ईवान की वापसी, किंग ईवान मंजापाड़ा के लिए वापसी की थी जिन्होंने उड़ीसा के अगेंस्ट जो गेम थी. डिएगो मोरिसियो एक बार फिर इन फॉर्म, बहुत ही बेहतरीन फिनिश, क्या गजब की रन डाली. और इनका स्ट्रेंथ देखिएगा, यहाँ पे मिडफील्डर ने उनको टैकल करना चाहा बट बॉडी स्ट्रेंथ का इस्तेमाल करके उन्होंने बेहतरीन फिनिश की और डिजर्विंग गोल था. बट क्या ऐसे डिसीजंस, बेहतरीन सेव के बाद जब नाउचा के पास मौका था क्लियर करने का, हैंड ऑफ गॉड रॉन्ग एंड पे यूज करते हुए. डेफिनेटली हमने कई बार देखा है कि ऐसे जो लास्ट मोमेंट पे हैंडबॉल होते हैं गोल को अवॉइड करने के लिए पेनल्टी मिलती है और प्लेयर मिस कर जाते हैं. हमने सोरेस को भी देखा, वो वर्ल्ड कप में ये चीज़ कर चुके हैं. बट एक बात तो है रॉबिन, अगर ये सेकेंड गोल हो जाता बहुत मुश्किल था केरला ब्लास्टर्स का इस गेम में वापस आना. जी, अगर सेकंड गोल हो जाता केरला ब्लास्टर्स शायद कम बैक कम्प्लीट नहीं कर सकती. पर अगर किसी को प्रशंसा देनी पड़ेगी तो वो होंगे लूना, सब जगह मौजूद थे. इनके परफॉर्मेंस के बारे में आपका क्या कहना है रॉबिन? मैं इतना इंप्रेस्ड हूँ इस खिलाड़ी से. उरुग्वेन एक मेंटालिटी, पिच पे एवरीवेयर प्रेजेंट रहते हैं एड्रियन लूना, और यकीन नहीं करेंगे आप जो इनके पास इंटेलिजेंस है, जिस हिसाब से इन्होंने देखा कीपर को ऑफ हिज लाइन और उन्होंने बॉल डिंक कर दी. बहुत सारे ऑप्शन थे उस पॉइंट ऑफ टाइम पे, बट ही चोज द बेस्ट पॉसिबल ऑप्शन और इवान वुकुमानोविच की रिटर्न पे एक विक्ट्री बहुत इंपॉर्टेंट थी. सो मैं आपसे फिर एक बार यही क्वेश्चन पूछना चाहूंगा, अगर हम किंग ईवान बुला रहे हैं तो ये स्टैट्स के साथ अब लूना को द प्रिंस ऑफ केरला बुला पाएंगे? प्रिंस ऑफ केरला का तो पता नहीं, बट बहुत ही ज्यादा चहेते प्लेयर्स हैं ये केरला में. प्रिंस ऑफ आईएसएल कैसा रहेगा रॉबिन?
Maybe जैसे इनके stats रहे अभी तक हमारे सामने आप देख सकते हैं 5 गेम 3 गोल्स 1 असिस्ट 13 चांसेस क्रिएटेड. पर इसी के साथ ही साथ एक और स्टैट जो मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूंगा उनकी डिफेंसिव अबिलिटीज लूना की सब जगह दिख रही थी. अटैक में हम जानते हैं कितने क्रिएटिव हैं, बट डिफेंसिव काबिलियत भी बहुत बेहतरीन तरीके से रखते हैं, जिसकी वजह से अगर हम अंक तालिका पर नजर डालें तो सेकंड पोजीशन पे बने हैं केरला ब्लास्टर्स सिर्फ गोल डिफरेंस की वजह से. पर मोहन बगान के हाथ में अभी भी गेम्स है. मुंबई सिटी और जमशेदपुर 5th और 6th पे, ध्यान रखिएगा वो 6th स्पॉट पे आज, क्योंकि आज की जो गेम है हमारे सामने, अगर चेन्नईयन जीतती है लीप फ्रॉक करके अपने आप को 6th स्थान पे लेके आ सकती है. आप देख सकते हैं ये बॉटम 6 का टेबल. चेन्नईयन एफसी के पास मौका अपने आप को 6th स्पॉट तक लेके जाने का, पंजाब के पास मौका क्लोज टू 6th स्पॉट आने का. क्या आपको लगता है कि पंजाब आज एक अपसेट या मोमेंटम चेन्नईयन का तोड़ सकते हैं? मोमेंटम तो जरूर से है चेन्नईयन के पास, खासकर जो पिछला मैच इन्होंने जीता है, होम गेम था. हम अभी बात भी कर रहे थे ऑफ माइक की कितना ज्यादा मोमेंटम, कितना ज्यादा मेंटालिटी बूस्ट इनको मिला होगा लास्ट गेम जीतने से, बिकॉज हम देख ही रहे थे. यहाँ पे आप पोल चेक कर सकते हैं, हु शुड लीड द लाइन फॉर चेन्नईयन, जॉर्डन मरे की कॉर्नर शील्ड. और आप देख सकते हैं कितने दर्शक यहाँ पे फैन है जॉर्डन मरे के. 72% जनता कहती है कि जॉर्डन मरे को स्टार्ट करना चाहिए. क्या आज वो स्टार्ट कर रहे हैं? ये तो देखना होगा, क्योंकि 30 से ज्यादा गेम्स है जॉर्डन मारे के पास और 11 से अधिक गोल्स इनके नाम. कॉर्नर शील्ड्स पिछली गेम में इन्होंने भी अपने नाम में गोल दर्ज किया था, तो इंपॉर्टेंट होगा देखना कि दोनों में से कौन स्टार्ट करते हैं. और ये हमारे सामने चेन्नई एनएफसी की लाइनअप, 4-2-3-1 की फॉर्मेशन से खेलेंगे चेन्नई एनएफसी. देवजीत मजुमदार गोल में, अंकित मुखर्जी, एडवर्ड्स, विकास और आकाश सांगवान, एक यूथफुल और डायनामिक फुलबैक्स के साथ चेन्नई एनएफसी खेलते हुए. सेंटर में क्रिएटिव रोल निभाएंगे बटोकियो, आयुष अधिकारी मिडफील्ड इंजन, और सामने आपको देखेंगे रहीम अली, क्रिवलारो और फारूक. एक साइड रहीम अली जो वर्सटाइल हो सकते हैं अगर सेकंड स्ट्राइकर की जरूरत पड़े, तो दूसरी साइड फारूक अपनी गति से डिफेंस को तंग कर सकते हैं. और सामने कॉर्नर शील्ड्स अपना मोमेंटम भी ये रखना चाहेंगे, एक ना एक गोल इनके नाम ऑलरेडी है, एक और गोल करने में इनके पास एक मौका शायद. और अगर असिस्ट की बात करें तो अंकित मुखर्जी पिछली गेम में कॉर्नर शील्ड्स के लिए असिस्ट इनका आया था, और हमने पूरी ही ISL में कन्वर्जन रेट देखी तो है, पर वो क्रॉसिंग में प्रॉब्लम आ रही है. अंकित मुखर्जी के क्रॉस की तो दाद देनी पड़ेगी. डेफिनेटली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे कि हम बात करें इस पर्टिकुलर डिफेंडर की. हम अगर स्टाइल ऑफ प्ले की बात करें चेन्नईयन की, तो मुझे थोड़ा सा एक चेंज ऑब्जर्व किया है रॉबिन यहाँ पे. पिछले मैचेस में एक 4-2-3-1 का अप्रोच, लास्ट गेम अगेंस्ट हैदराबाद एक सॉलिड 4-4-2 बैंक्स ऑफ फोर, जहाँ पे आपने अंकित को एक थोड़ा सा एडवांस रोल में देखा, जहाँ पे उनको थोड़ा फ्रीडम मिला कि वो पिच पे ऊपर चढ़ पाए, एंड जिसकी वजह से हमने देखा कि वो कॉर्नर शील्ड को उस तरीके के वो क्रॉसेस फीड कर पाए. बिकॉज एक प्योर नंबर 9 इन द बॉक्स ऑलवेज चाहेगा कि उसकी जो फुल बैक्स हो उसको वो अच्छे स्वीट क्रॉसेस डाले टाइमली. बट उसी के साथ ही साथ हम कॉर्नर शील्ड्स की बात कर रहे थे, तो मैं आपसे यही क्वेश्चन पूछने वाला था कि इनकी रिजल्ट्स के पीछे इनका एफर्ट का हाथ है, और ये क्या ये नंबर्स यही दिखाते हैं कि फॉर्मेशन के साथ ही साथ स्टाइल ऑफ प्ले के साथ जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है वर्क रेट. डेफिनेटली रॉबिन, हम बात कर ही रहे थे अभी यहाँ पे कि कैसे चेन्नईयन ने पिछले मैच में 113 किलोमीटर भागे हैं, और उसमें आप देख सकते हैं कि आपका स्ट्राइकर 11 किलोमीटर से ज्यादा भाग रहा है. ये जो वर्क रेट है ये नॉर्मल नहीं है, और ये एक प्लेयर नहीं, आप देखो 4 प्लेयर हैं वो क्लोज टू 11 किलोमीटर तक भाग रहे हैं. तो ये जो इंटेंसिटी है, ये जो वर्क रेट है चेन्नई एनएफसी की टीम में, ये बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट टू बीट है. क्या पंजाब के पास आज वो एक कंपोजर होगा कि वो इस इंटेंस प्रेस को बीट कर पाएंगे? जी हमने सुना है, क्योंकि अभी भी पंजाब एफसी बोलती हुई कि ISL की पेस हमें थोड़ी सी डिफिकल्टीज क्रिएट कर रही हैं. बट ये तो हमारी बातें हैं, अब चलते हैं हम इंटरव्यूज की तरफ, जहां पे चेन्नई एनएफसी के कोच और जॉर्डन मरे जुड़े थे हमारे साथ. If the start of 3 games at home for you, what's the most important thing for your side over the spell to take maximum points? No, the most important thing is that we continue to improve our level of performance, because you know the better you perform, the more chance you have in football of winning games, because nothing's set in stone. But I certainly believe that the better the performances are, the more chance it gives you to win. So again, for us, it's, if I equate it to a ladder, it's stepping up the rungs of the ladder in each and every game. You know, everybody would love to get maximum points in games, but this league has shown, you know, it can be unforgiving at times. So we just have to make sure we're the best version of ourselves, looking to improve,
and just tightening up in one or two little areas. And if we do that, we'll be competitive with the best teams in the league for sure. You have used Bikash at centre-back before Edwards became fit and available. Using the two foreign boys at the back limits your options further forward. Are you tempted to put Jordan and Connor together up top? Yeah, I think that will happen. That will happen in due course for sure, Eric. I mean, everybody knows the opinion I have of Jordan. He wears his heart on his sleeve. He's an outstanding team player. And the only thing that blighted him was he picked up a hamstring injury just prior to the start of the season. Otherwise, he'd have been a starter because he was outstanding in pre-season. So he came into the game you've seen last week and he was terrific. Could have had a couple of goals himself. But what he brings for the team, he epitomises everything I'm looking for, as you know, from being a very good team player yourself. You have to be sometimes sacrifice yourself for the sake of the team. And Jordan Murray does that in spades. So certainly we'll be, as he now tops up his fitness and gets close to that, he's knocking on the door starting. Doesn't just quite start tonight, but he easily could have. We've made a couple of changes. I'm quite happy to tell you them just now, or you want to wait for the team, there's no problem. Give it to us now, Cohen. Come on. Well, Lazar drops to the bench, as does G2. Christian Batocchio comes into the midfield. I thought he came in very well in Hyderabad and passed. And we need to pass the ball, so Christian will play a part in that. And Farouk comes back in as well. Tweak the shape a little bit. So, you'll see that soon enough, big guy. Honest as always. Thanks for your time, Honest. Take care. Cheers, pal. Jordan, you've had to sit and wait this season for your chance to play. Is it becoming a little frustrating now not getting more minutes? No, man. It's I've had a hamstring injury at the start of the season. So for me, it's just about building fitness. And obviously the team's new as well, so building a good camaraderie with the team. So I'm not frustrated, but my chance will come. And I'm just excited to be out in the field like any other player would be. Working with Owen Coyle again, has there been any differences in the philosophy or the style that won you guys the Shield at Jamshedpur a couple of seasons ago? Yeah, I think it's relatively the same, mate. I think if I'm honest with you, you know what type of gaffer he is. Very very good with man management. He's really got the players on board with his philosophy. Obviously, with a brand new team that we've got a lot of new players, it's always going to take some time. So it wasn't the start that we wanted, but if we continue to stick to the plan of what the gaffer wants, I've got no problems where we'll be at the end of the season. As a striker, it's all about getting goals. You scored with Kerala, Jamshedpur, and your season in Thailand, you scored there also. Is there always pressure in the back of your mind to get that first goal of the season? Yeah, of course there is, mate. There's always pressure as a centre forward to score goals. But I know my time will come, and when it does, I'll be stoked. But no, mate, it's as a striker, that's your job to score goals. So it will come, mate, and when it does, hopefully the goals will flow. We're looking forward to seeing a new celebration from you, Jordan. All the best. Thanks, mate. Honest as always. Owen Coyle और जॉर्डन मरे के इंटरव्यूज में हल्के से चोटिल थे प्री सीजन में, इसकी वजह से अभी तक स्टार्ट करने का मौका नहीं मिला. पर उसी के साथ ही साथ उनके सामने जो ओपोनेंट्स है आज, काफी ऑर्गेनाइज्ड, बिल्कुल कह सकते हैं आप. वर्गीज की टीम डेफिनेटली विन सर्च कर रही है. पंजाब, जैसे कि आपने कहा रॉबिन, कि इनको वो एक ISL का फील अभी लेने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई है. बट अगर आप एक बार पोल चेक करें, हु शुड लीड फॉर पंजाब, क्या जॉर्डन हो या वो मैसन हो, आप देख सकते हैं किस तरह से पोल यहाँ पे बहुत ही नैरोली स्प्लिट अपार्ट है. बट मैं अपने दर्शक से जानना चाहूंगा, जो कि इस शो को देख रहे हैं, वो जरूर से इस मैच की प्रिडिक्शन करें. हमें बताएं कि आपको क्या लगता है कि कौन से वो प्लेयर्स हैं जो आज के मैच में इंपैक्ट क्रिएट करेंगे. बट एक बार हम यहाँ पे लाइनअप के ओर ध्यान देते हैं. रॉबिन 4-4-2 की फॉर्मेशन से खेलेगी पंजाब FC. रवि लुंगडिम, मेलरॉय डिमिट्रियस और नितेश हमको दिखेंगे डिफेंसिव पोजीशंस में. तलाल, निखिल और ब्रैंडन और हुआन मेरा क्रिएटिव रोल निभाएंगे. हुआन मेरा, लुका मैचन और प्रशांत एक डबल स्ट्राइकर के साथ ही साथ आज उतरेगी पंजाब FC. रवि कुमार पे सारी नजरें बनी रहेंगी, क्योंकि इनके सामने जो स्ट्राइकर हैं काफी मोमेंटम लेके आ रहे हैं. और पिछली गेम की अगर बात करें तो रवि कुमार को मौका दिया गया और उन्होंने भरपूर फायदा उठाया. एक बेहतरीन पेनल्टी सेव, सही साइड पे उन्होंने जज की और अपनी टीम को गेम में रखा. एक काफी ऑर्गेनाइज्ड पंजाब FC के सामने आज एक चेन्नई FC है जिसको थोड़ी सी मुश्किलें तो पड़ी हैं, और उसको लाइन को भी लीड करने लगे. अगर हम पोजीशंस की बात करें तो रवि कुमार हमेशा ही रेडी थे, अवेयर थे. अगर स्टार्टिंग पोजीशन की भी बात करें तो बॉक्स के एज पे मौजूद थे क्लियरेंस करने के लिए.
बिल्कुल यहाँ पे रवि कुमार को आपको जरूर से अपलॉड करना होगा कि उनके रिएक्शन टाइम कितना कम रहता है इस पर्टिकुलर सिचुएशन में जब एक फॉरवर्ड आपकी तरफ भाग रहा है। कीपर हमेशा इस दिमाग में रहता है कि वो क्या अटेम्प्ट करे, आगे जाए, क्लोज डाउन करे या फिर ही स्टेज देयर इन हिज गोल, अपने आप को बड़ा करे ताकि वो गोल को डिफेंड कर पाए। बट रवि कुमार जैसे कि वो खेल रहे हैं, वो कोच के अब चहीते गोलकीपर हो चुके हैं एंड बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस उनकी है। बट काफी डिफिकल्टी आज के मैच में जरूर उनको होगी। अब ब्रैंडन के स्टार्ट्स देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रीन पर, 319 मिनट्स उनको खेलने को मिले हैं, एक शॉट ऑन टारगेट और दो चांस क्रिएट किए हैं। क्या लगता है रॉबिन, थोड़ा सा और बेटर करना होगा यहाँ पे मिडफील्ड में पंजाब की? मेरा मानना है कि ब्रैंडन एक मिडफील्ड इंजन है, उनका काम है सिर्फ डिफेंसिवली अपनी ड्यूटी निभा के तलाल और हुआन मेरा जैसे प्लेयर्स को बॉल देना, उसी के साथ ही साथ लुंगडिम के पास भी अपॉर्चुनिटी है विंगर्स को रोकना जो सामने से आएंगे, चाहे वो प्रशांत हो एक साइड, फारूक हो और दूसरी साइड, सॉरी माफ कीजिएगा, रहीम अली और पर आगे बढ़ते हैं हम अभी इंटरव्यूज की तरफ। पंजाब एफसी के स्टाइकोस और मेलरॉय सीसी का क्या कहना था? Stoikos, two draws and two losses to start the season. Could you expect anything more from the players after the first four games? Of course we expect something more. We expect our first victory in ISL. We are looking forward for this. I wish it will be today. We have prepared for this. Maybe it's time. We'll see. You know that Punjab FC are capable of winning games. You did it all last season. Are you far away from that first win? It's not far or near. We have to see the game, this game concrete, to meet in this game to see and to do the best that we can in the field, in the face of defensive, in the face of attack. It's 90 and more minutes of hard fight. Melroy, welcome back to Chennai. It's been a difficult start to the season for the side, but you've got yourself a goal already and you've been pretty solid at the back. Do you think the side is far away from getting that first win? I think we've done pretty good in the last two games and we'll try to keep it up at the back, the same thing. And maybe we'll go for the win this time. You got a clean sheet in the last game. That's always a positive sign for any team. Is that something that the coach stresses about in the dressing room before the game? Yeah, I think the coach, he also believes in us. We look pretty confident now. And I think in the coming games, we'll do better. And it starts today. We are still figuring out what sort of side Punjab FC are this season, as I'm sure you guys are as well in the ISL. How would you describe the style that the team plays? First two games were a bit difficult for us, but now I think we are ready for the ISL. We are up to the level and I think this is the time we do better. Thanks for your time, Melroy. All the best. Thank you. Stoikos और मेलरॉय सीसी का कहना है वन गेम एट अ टाइम, बट वन गेम एट अ टाइम की बात करें तो डेस बकिंघम, जिन्होंने कल अपनी गेम खत्म की, आज एक और गेम को फॉलो करने पहुंचे हैं चेन्नई में, ये इनकी काबिलियत बताता है हमेशा ही रेडी हैं। और काबिलियत की बात करें तो पुलस्ता दर की डंबलडोर आर्मी 195 पॉइंट्स के साथ फैंटेसी लीग में। जीशान, आपकी टीम इसके पास है? मत पूछो रॉबिन, आपको नहीं पूछने चाहिए ऐसे सवाल, क्योंकि मैंने जो टीम अपनी बनाई थी सेकंड वीक के बाद मैंने चेंज नहीं कर पाया। बट पुलास्ता की आप ये टीम देखें कितनी बेहतरीन, यहाँ पे पॉइंट्स इकट्ठा करते हुए सचिन गोलकीपिंग पोजीशन में, जय गुप्ता, एड्रियन लूना और डिमन का कॉस अप टॉप युआन मेरा के साथ। बट आप भी ज्वाइन इन करके ISL फैंटेसी की लीग में अपनी टीम बनाकर कम्पीट कर सकते हैं, तो ज़रूर से चेक इन करिएगा। और रिमेंबर कि आप इस ISL के फिक्चर को फॉलो कर सकते हैं हिंदी में स्पोर्ट्स 18 पे, इंग्लिश में स्पोर्ट्स 18 SD और HD पे, और आपको VH1 और SD और HD पे भी देखने को मिल जाएगा इंग्लिश में। रॉबिन जी हाँ, आपके पास 1, 9 या 5 तीनों में से कोई ना कोई पॉइंट्स है, पर आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ इस शो पे लाइव मैच किक ऑफ से पहले, जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम चेन्नई से चेन्नई NFC वर्सेस पंजाब FC। कमेंट्री बॉक्स में बदलाव, मैं और सिद्धार्थ पांडे आपके साथ जुड़ेंगे कुछ ही समय में।